वेलकम बैक डियर स्टूडेंट। तो आपका फिर से स्वागत है फार्मा गाइड हिंदी पे। तो डियर स्टूडेंट, आज की इस टॉपिक में हम बात करने जा रहे हैं बेनाड्रिल सिरप के बारे में। तो बेनाड्रिल सिरप है क्या, उसकी जनरल इन्फॉर्मेशन देखेंगे, अल्टरनेटिव मेडिसिन की बात करेंगे, साथ ही साथ कॉमन साइड इफेक्ट क्या रहेंगे बेनाड्रिल सिरप के, प्रिकॉशन कौन सा लेना चाहिए जब हम बेनाड्रिल सिरप का इंटेक करते हैं, और यूजेस क्या है बेनाड्रिल सिरप के। तो सारा डिस्कशन आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल फार्मा गाइड हिंदी पे नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा और पास ही दिए गए बेल घंटी को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बेनाड्रिल सिरप के बारे में बहुत कुछ जानने के लिए। तो सबसे पहले बेनाड्रिल सिरप है क्या। तो बेनाड्रिल सिरप इसमें जो है वो कंटेंट रहता है डाइफेनिल हाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट। यह 3 API एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट जो है इसमें मौजूद रहते हैं बेनाड्रिल सिरप में। डाइफेनिल हाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट। मैन्युफैक्चरर कौन है? जॉनसन एंड जॉनसन लिमिटेड इसका जो है वह मैन्युफैक्चरर है। स्टोरेज कंडीशन क्या रहेंगी बेनाड्रिल सिरप की? तो स्टोरेज कंडीशन रहेंगे स्टोर्ड बिलो द 30 डिग्री सेल्सियस, 30 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान में इसे स्टोर्ड किया जाता है। कंटेंट क्या है इसमें? डाइफेनिल हाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है जब भी आप किसी भी मेडिसिन की जानकारी लेते हो, उसमें कंटेंट क्या मौजूद रहते हैं। उसके बाद हाउ द बेनाड्रिल सिरप वर्क। तो बेनाड्रिल सिरप में डाइफेनिल हाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट और इन दोनों का कॉम्बिनेशन है, इन तीनों का कॉम्बिनेशन है। तो इसमें जो है वह यह कॉम्बिनेशन वर्क कैसे करता है। तो यहाँ पर देख लीजिए, बेनाड्रिल सिरप इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ 3 मेडिसिन डाइफेनिल हाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट विच रिलीव द कफ। कफ के लिए यूज़ किए जाते हैं, मतलब यूज में आया है इसका कफ। उसके बाद डाइफेनिल हाइड्रामाइन वर्क कैसे करता है। तो डाइफेनिल हाइड्रामाइन इज एन एंटी एलर्जिक विच रिलीव द एलर्जी सिम्टम्स लाइक रनी नोज, वाटरी आइज एंड स्नीजिंग। तो देखिए यहाँ पर डाइफेनिल हाइड्रामाइन जो है वह एंटी एलर्जिक है। इसके वजह से क्या होता है कि एलर्जी रिलीफ हो जाती है, जिसके वजह से जो रनी नोज रहता है, वाटरी आइज रहती है और स्नेजिंग, इन सारे सिम्टम्स से छुटकारा मिलता है। मतलब यह रनी नोज, वाटरी आइज और स्नेजिंग किसके सिम्टम्स है? एलर्जी के सिम्टम्स है, जो कि डाइफेनिल हाइड्रामाइन उसे ट्रीट करता है। उसके बाद अमोनियम साइट्रेट वर्क कैसे करता है। तो अमोनियम साइट्रेट एक एक्सपेक्टोरेंट है जो कि क्या करता है, एक्सपेक्टोरेंट होने की वजह से यह क्या करेगा, डिक्रीज करेगा स्टिकीनेस ऑफ म्यूकस। जो प्लेगम रहता है, जो भी आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में प्लेगम मौजूद रहता है, म्यूकस रहता है, उससे यह उसकी स्टिकीनेस जो है वो डिक्रीज करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि हमें हेल्प मिलेगी, हेल्प इन द रिमूवल ऑफ फ्रॉम द एयरवेज। एयरवेज मतलब रेस्पिरेटरी ट्रैक से जो भी म्यूकस है या फिर प्लेगम है उसे निकालने के लिए ईजी जाएगा, जिससे कि कफ ट्रीट होगा। मतलब अमोनियम क्लोराइड क्या करता है, एक्सपेक्टोरेंट करके वर्क करता है। उसके बाद सोडियम साइट्रेट इज एन म्यूकोलिटिक। सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलिटिक है विच थिन्स और लूजन द म्यूकस। यह क्या करता है, थिन्स कर देता है, मतलब क्या कर देता है उसके जैसे कि अमोनियम क्लोराइड ने किया था, स्टिकीनेस कम कर देता है म्यूकस की, उसी प्रकार से ये क्या करता है सोडियम साइट्रेट, यह क्या करता है म्यूकस जो भी प्लेगम रहता है उसे लूजन करने का काम करता है, उसे जो है वो थिन कर देता है, जिसकी वजह से वह जल्दी बाहर आ जाएगा, मेकिंग इट ईजियर टू कफ आउट। तो इस तरीके से देखा हमने कि बेनाड्रिल सिरप वर्क कैसे करता है। तो हाउ द बेनाड्रिल सिरप वर्क, तो सारा देखा, डाइफेनिल हाइड्रामाइन कैसे वर्क करता है, अमोनियम क्लोराइड कैसे और सोडियम साइट्रेट कैसे वर्क करता है। तो डाइफेनिल हाइड्रामाइन एंटी एलर्जिक, अमोनियम क्लोराइड एक्सपेक्टोरेंट और जो सोडियम साइट्रेट रहता है वो म्यूकोलिटिक रहता है। अब बात करेंगे यूजेस ऑफ एन बेनाड्रिल सिरप की। बेनाड्रिल सिरप की यूजेस क्या है। तो यह ट्रीट करता है कफ, हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया हाउ द बेनाड्रिल सिरप वर्क उसमें। उसके बाद लूजन करता है, थिक म्यूकस को करता है, लूज कर देता है। उसके बाद रिलीफ कर देता है एलर्जी सिम्टम्स। तो इस प्रकार से बेनाड्रिल सिरप वर्क करता है और इसके यूजेस है। तो ट्रीटमेंट ऑफ कफ, लूजन द थिक म्यूकस एंड रिलीव द एलर्जिक सिम्टम्स लाइक रनी नोज। उसके बाद बेनाड्रिल सिरप के साइड इफेक्ट देखेंगे। तो डिजीनेस, स्टमक और इपिगैस्ट्रिक पेन, स्लीपीनेस, इम्पेयर्ड कोऑर्डिनेशन और एलर्जिक रिएक्शन। आपको एलर्जी फॉर्म हो सकती है जब आप बेनाड्रिल सिरप लेते हो। उसके बाद इम्पेयर्ड कोऑर्डिनेशन हो सकता है, मतलब थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में, आपको जो है रेस्पिरेशन करने में। उसके बाद स्लीपीनेस, आपको नींद आ सकती है ड्यू टू द
डाइफिनिलहाइड्रामाइन। उसके बाद स्टमक और एपिगैस्ट्रिक पेन आपको ऑकर हो सकता है जब भी आप बेनाड्रिल सिरप को इनटेक करते हैं। उसके बाद डिजीनेस फॉर्म हो सकती है, आपको थोड़ा बहुत जो है वो गलवाट जो है वो महसूस हो सकती है। तो इस प्रकार से जो है बेनाड्रिल सिरप के साइड इफ़ेक्ट है। अब बात करेंगे अल्टरनेटिव मेडिसिन की। अगर बेनाड्रिल सिरप जो है वो मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल नहीं रहता है तो फार्मासिस्ट हमें कौन सा अल्टरनेटिव मेडिसिन या फिर सब्सटीट्यूट मेडिसिन दे सकता है जिसमें डाइफिनिलहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट प्रेजेंट रहता है। तो देखते हैं ओडारिल सिरप, यह अल्टरनेटिव मेडिसिन है। उसके बाद टसबेरी यन सिरप है। उसके बाद संटस सीएफ सिरप है। उसके बाद कॉफ रिल कफ सिरप है। तो यह जो है बेनाड्रिल सिरप के अल्टरनेटिव मेडिसिन है। ओडारिल सिरप, टसबेरी यन सिरप और स्टंटस सीएफ सिरप और कॉफ रिल कफ सिरप। तो इस प्रकार से अल्टरनेटिव मेडिसिन है बेनाड्रिल सिरप के। अब बात करेंगे हम कि हम किसी भी प्रकार की सेल्फ मेडिकेशन के लिए किसी भी पेशेंट को या फिर किसी भी हमारे व्यूअर को उत्साहित नहीं करते। हम यही कहते हैं कि सर्वप्रथम जो है वो किसी भी प्रकार की मेडिसिन दवाई लेने से पहले एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिएगा ताकि जो है आपके हेल्थ पर ज़्यादा इफेक्ट उसका ना गिरे। अगर आप कोई भी मेडिसिन विदाउट परमिशन ऑफ डॉक्टर लेते हैं या फिर विदाउट परमिशन ऑफ फार्मेसी लेते हैं तो आप पे जो है वो साइड इफ़ेक्ट गिर सकते हैं, जिसकी वजह से क्या हो सकता है कि बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना आपको फेस करना पड़ सकता है। तो इसके लिए हम आपको एक सलाह देना चाहते हैं कि आप जो भी है मेडिसिन आप डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही लीजिए। और जितनी भी हम आपको जानकारी प्रोवाइड करते हैं सिर्फ और सिर्फ आपका नॉलेज बढ़ाने के लिए रहती है ताकि आपको किसी भी प्रकार की मेडिकल स्टोर पे दिक्कत ना हो या फिर मेडिसिन लेने में दिक्कत ना हो। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए, चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कीजिए और आपके किसी भी प्रकार के डाउट या फिर क्वेश्चंस रहेंगे तो आप क्वेश्चन जो है वो कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रयत्न करेंगे कि आपके जो भी क्वेश्चन रहेंगे उसका आंसर दे सके, या फिर आपका कोई भी सजेशन रहता है रिलेटेड टू अनदर वीडियो फॉर मेडिसिन तो वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो टिल एंड।